Hello friends, so friends, we were discussing about contract costing. Let us continue with that. And one thing before we start with contract costing, this is for the information of all of you that notes of labor costing have been uploaded on the website, right? The website you all must be knowing now, www.ksjteaching.org. Right. So the notes of, not questions, notes of labor costing have been uploaded on the website. So all those who have got their accounts activated, right, by paying the amount, they can access it, right? Others who want to access, right? So they can visit the website, pay the required amount, send me the reference number so that their account is activated and they can get the access to notes and questions, right? I have emailed, to around 30-40 people, right, who are the members on the website. So I have already emailed them about it. So if you are not the member so far, you might not have received the email. So that is why I'm informing you all that the notes have been uploaded. Labor costing have been uploaded, right? So next will be the overhead costing, right? Okay, coming back to the topic now, contract costing. So what have we covered in the contract costing? That there are two parties to the contract, contractee and the contractor, right? And this contract costing we are doing from the point of view of contractor. ठीक है जी? हम किसके point of view से करते हैं contract costing? Contractor के point of view से, right? अब contractor ने ये identify करना है कि मैंने जो contract पकड़ा है, whether I have earned profit from that contract or not. For that, what we prepare a contract account, right? This is what we discussed in the last lecture about the contract account. Now, what is a contract account? A contract account is a kind of nominal account, right? Nominal account means we will be recording the expenses and incomes, right? So अगर ये नॉमिनल अकाउंट है तो मैंने क्या बताया था कि अगर वो हमारा एक्सपेंस है तो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट को हम क्या करेंगे? डेबिट करेंगे. अगर वो इनकम है तो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट को क्या करेंगे? हम क्रेडिट करेंगे. ठीक है जी? अगर प्रॉफिट है तो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट डेबिट होगा. अगर लॉस है तो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट क्रेडिट होगा. ठीक है? और मैंने क्या कहा था, ये जो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट है, दिस इज व्हाट, दिस इज मिनी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. तो अगर आपको कोई ऐसी ट्रांजैक्शन है जो आपको नहीं समझ आ रही कि सर ये इसमें हम क्या करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट को डेबिट करेंगे, क्रेडिट करेंगे, अगर नहीं समझ आ रहा तो उसका ट्रीटमेंट, उस आइटम का ट्रीटमेंट आप ये देख लो कि प्रॉफिट एंड लॉस में उसका ट्रीटमेंट क्या करोगे, राइट? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट यू ऑल नो हाउ टू प्रिपेयर, यू हैव बीन प्रिपेयरिंग दैट फ्रॉम यू नो From plus one, plus two level, you have been doing that. तो आपको पता है कि profit and loss में आप उसकी entry कैसे करोगे? Same entry contract account में होगी, सिर्फ P&L account को आप किससे replace कर दोगे? Contract account से. अगर P&L account debit हो रहा है तो contract account debit होगा. अगर P&L account credit हो रहा है तो contract account credit होगा. Right? इसलिए मैंने क्या कहा था, contract account क्या है? Mini profit and loss account है. So very simple way कि अगर आपको कोई भी ऐसी transaction है जिसका समझ में नहीं आ रहा तो उसका profit and loss में treatment करके देख लो कि profit and loss अगर बनाएंगे तो उसमें उसको हम कैसे करेंगे. तो profit and loss को किससे replace कर दो? Contract account से replace कर दो. Clear है जी? Right? उसके बाद हमने कहा था कि जो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट है इसको हम तीन पार्ट्स में पढ़ेंगे. जो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट है इसके हमारे पास क्या है? इसके हमारे पास तीन एलिमेंट्स हैं कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट के. सर कौन कौन से? पहला एलिमेंट मेरे पास है मटेरियल प्लस लेबर प्लस ओवरहेड्स. ठीक है जी? ये हमने लास्ट लेक्चर में कवर कर लिया, मटेरियल, लेबर, ओवरहेड. दूसरा एलिमेंट मेरे पास है प्लांट एंड मशीनरी. प्लांट एंड मशीनरी ये हम इस लेक्चर में कवर करेंगे, प्लांट एंड मशीनरी. और तीसरा मेरे पास आएगा वैल्यूएशन ऑफ WIP, दैट इज वर्क इन प्रोग्रेस. इसको भी आगे दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है. क्या क्या? वर्क सर्टिफाइड एंड वर्क
अनसर्टिफाइड, राइट। अब इस लेक्चर में हम लोग क्या करेंगे, इस लेक्चर में हम लोग करेंगे प्लांट एंड मशीनरी, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग करेंगे वैल्यूएशन ऑफ WIP। ये तीन चीजें मिलाकर हमारा क्या बनेगा, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनेगा। और कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट से हमें क्या पता चलेगा कि प्रॉफिट और लॉस अर्न्ड फ्रॉम अ कॉन्ट्रैक्ट। क्लियर है, प्रॉफिट और लॉस अर्न्ड फ्रॉम अ कॉन्ट्रैक्ट। इसलिए हम क्या बना रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बना रहे हैं फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ कॉन्ट्रैक्टर, क्योंकि प्रॉफिट और लॉस कौन देखेगा, कॉन्ट्रैक्टर देखेगा अपना। ठीक है जी, क्लियर है। चलो अब हम लोग करते हैं कौन से एलिमेंट के बारे में बात, प्लांट एंड मशीनरी के बारे में, राइट। प्लांट एंड मशीनरी, चलो जी। अगर अब प्लांट एंड मशीनरी की बात करूं कॉन्ट्रैक्ट में, सर प्लांट एंड मशीनरी क्या हो सकती है? अगर हम कॉन्ट्रैक्ट में बात की, हमने कहा मटेरियल लगेगा, सर बिल्कुल लगेगा, सीमेंट लगेगा, राइट, ब्रिक्स लगेंगी, तो ऐसे का रॉ मटेरियल लगेगा। अब उस रॉ मटेरियल को काम करने के लिए क्या चाहिए, लेबर चाहिए, सर लेबर लगेगी। सर इसके साथ साथ और भी कुछ खर्चे होंगे, ओवरहेड्स होंगे, वो भी हमने देख लिया लास्ट लेक्चर में। सर अब ये प्लांट एंड मशीनरी क्या चीज़ है, प्लांट एंड मशीनरी क्या होगा, अगर हम किसी बिल्डिंग बना रहे हैं अगर हम, राइट, उसमें मटेरियल आ गया, लेबर आ गया, सर प्लांट एंड मशीनरी क्या, सर प्लांट एंड कौन सी प्लांट एंड मशीनरी का ऐसा काम है, सर एक जो सबसे कॉमन यूज्ड है दैट इज अ सीमेंट मिक्सचर, आपने देखा होगा सीमेंट मिक्सचर तो आप सबने देखा होगा, राइट। सो सीमेंट मिक्सचर इज योर प्लांट एंड मशीनरी, क्लियर है। फॉर अ कॉन्ट्रैक्टर इट इज अ मशीनरी, राइट। अब अगर प्लांट एंड मशीनरी की बात करें तो प्लांट एंड मशीनरी को हम दो पार्ट्स में इसको डिवाइड कर सकते हैं, सर कौन से दो पार्ट्स, एक तो है मेरे पास स्पेसिफिकली परचेज्ड फॉर अ कॉन्ट्रैक्ट, राइट, और दूसरी कौन सी है, दूसरी मेरे पास आ जाती है कॉमन फॉर वेरियस कॉन्ट्रैक्ट्स। ठीक है जी, अब हुआ क्या, मेरे पास एक कॉन्ट्रैक्ट आया ए, कॉन्ट्रैक्ट ए में एक ये बहुत बड़ा कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्ट्रैक्ट ए, तो इसके लिए मैंने क्या देखा कि मुझे जो सीमेंट मिक्सचर है वो चाहिए जिसमें एक टाइम में मैं 50 kg सीमेंट प्रोसेस कर सकता हूँ, कर सकूँ, राइट। ऐसा मुझे प्लांट एंड मशीनरी चाहिए, लेकिन मेरे पास तो है नहीं, मेरे पास क्या है, मेरे पास तो मैक्सिमम 30 kg वाली प्लांट एंड मशीनरी है, राइट। तो मैं क्या करूंगा, अब ये कॉन्ट्रैक्ट ए तो पूरा करना है जी, कॉन्ट्रैक्ट पकड़ा पूरा तो करेंगे, अब मैं क्या करता हूँ, एक ऐसी सीमेंट मिक्सचर लेता हूँ 50 kg जिसमें मैं प्रोसेस कर सकता हूँ, दिस इज टेकन स्पेसिफिकली फॉर कॉन्ट्रैक्ट ए, राइट। दूसरी तरफ जहां पर मेरी ये मशीनरी यूज हो रही है, कॉन्ट्रैक्ट बी सी डी ई एफ, हर जगह पर मेरी ये यूज हो रही है, सो दिस इज वॉट, दिस इज माई कॉमन मशीनरी फॉर द वेरियस कॉन्ट्रैक्ट्स, एंड दिस मशीनरी हैज बीन स्पेसिफिकली टेकन फॉर कॉन्ट्रैक्ट ए, क्लियर है। तो मेरे पास अगर प्लांट एंड मशीनरी की बात करें तो दो तरह से हो सकती है कि सर या तो मैंने स्पेसिफिकली परचेज की, राइट, या मेरे पास कॉमन है जो मैंने परचेज करके रखी हुई है वो मैं वेरियस कॉन्ट्रैक्ट्स पे यूज़ कर लेता हूँ, एक कॉन्ट्रैक्ट पे काम खत्म हुआ उसको दूसरे कॉन्ट्रैक्ट पे शिफ्ट कर देता हूँ, दूसरे पे खत्म हुआ सर तीसरे पे शिफ्ट कर देता हूँ उस मशीनरी को, क्लियर है। चलो अब इसका देखते हैं, अब ट्रीटमेंट क्या है, अब इसके लिए हम क्या करेंगे, जर्नल एंट्रीज पास कर लेते हैं। द बेस्ट वे टू प्रिपेयर एनी अकाउंट इज कि जर्नल एंट्रीज पास कर लो, वहां से अकाउंट बना लो, सबसे सिंपल है, राइट। चलो जी, सबसे पहले मेरे पास क्या आई, प्लांट एंड मशीनरी स्पेसिफिकली परचेज्ड फॉर अ कॉन्ट्रैक्ट। सर अगर प्लांट एंड मशीनरी हमने उस कॉन्ट्रैक्ट के लिए स्पेसिफिकली परचेज की है तो क्या वो मेरा खर्चा है या इनकम है मेरी,
दिस इज माई एक्सपेंस. सर अगर एक्सपेंस है तो मैं क्या करूँगा, मैं अपने कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट को डेबिट करूँगा. तो मैंने क्या कहा, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट डेबिट टू कॉस्ट ऑफ प्लांट एंड मशीनरी, राइट. तो अगर मैंने प्लांट एंड मशीनरी स्पेसिफिकली परचेज की है किसी कॉन्ट्रैक्ट के लिए, सो दैट इज माई एक्सपेंस. और अगर एक्सपेंस है तो मेरा ये रूल यहां पर एप्लीकेबल होगा कि कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट को मैं क्या करूंगा, डेबिट करूंगा. क्लियर है जी, राइट. नेक्स्ट सर, अब क्या हुआ, मेरा कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने को है, राइट. अब मेरे को ये जो प्लांट एंड मशीनरी मैंने इस कॉन्ट्रैक्ट के लिए स्पेसिफिकली परचेज की थी, राइट. अब ये प्लांट एंड मशीनरी मेरे पास पड़ी है उस कॉन्ट्रैक्ट पे, तो मैं उसको क्या कर सकता हूँ सर, उसको या तो मैं किसी और कॉन्ट्रैक्ट पे ट्रांसफ़र कर सकता हूँ जहाँ पे रिक्वायरमेंट होगी, या मैं क्या सोचूंगा कि सर मैंने ली थी प्लांट एंड मशीनरी, राइट. अब मैं इसको क्या डिस्पोज ऑफ करूँगा, मैं इसको अपने स्टोर में रख लेता हूँ, मेरे पास गोडाउन है, सफिशियंट स्पेस है कि हो सकता है मेरे पास कॉन्ट्रैक्ट ए के जैसा कोई और कॉन्ट्रैक्ट आ जाए जहां पर मेरे को इस मशीनरी की जरूरत पड़े. तो मैंने क्या किया, उस मशीनरी को उठा के स्टोर में रख दिया, ठीक है जी. अब क्या लिखेंगे हम, इसको मैं लिख लेता हूं. तो जब मैंने स्टोर में रखा तो मैं क्या आइडेंटिफाई करूंगा, मैं उसकी वैल्यू आइडेंटिफाई करूंगा कि WDV ऑफ प्लांट एंड मशीनरी स्पेसिफिकली परचेज्ड फॉर अ कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है जी. इसको मैं क्या लिख सकता हूं, बेसिकली क्या किया मैंने, ट्रांसफर टू स्टोर. अब जब मशीनरी कॉन्ट्रैक्ट से निकल कर कहाँ चली गई, स्टोर में चली गई. अब मैं इसको क्या करूँगा, मैं अपने कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट को क्या करूँगा, क्रेडिट करूँगा. सो मेरे पास क्या आएगा, टू कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट. सर डेबिट किसको करूँगा, डेबिट मैं कर दूंगा WDV ऑफ प्लांट एंड मशीनरी, राइट, स्पेसिफिकली परचेज्ड अकाउंट डेबिट. क्लियर है, क्योंकि हो सकता है कि कल को मुझे कॉन्ट्रैक्ट ए के जैसा कोई और कॉन्ट्रैक्ट आ जाए जहां पर वो मशीनरी मेरी यूज हो जाएगी. बेसिकली आप ये समझने की कोशिश करो, हमने इन दो ट्रांजैक्शन से किया क्या, हमने इन दो ट्रांजैक्शन से किया क्या, मैंने कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनाया, ठीक है जी. मैंने प्लांट एंड मशीनरी परचेज की, तो मैंने यहां पे ले ली 10 लाख. मैंने यहां पर उसकी WDV ले ली, कितनी, 8 लाख. सर बेसिकली मैंने किया क्या, मैंने 10 लाख माइनस 8 लाख की डेप्रिसिएशन बुक की उस प्लांट एंड मशीनरी की. डेप्रिसिएशन क्या है, मेरा एक्सपेंस है. तो मैंने डायरेक्ट डेप्रिसिएशन चार्ज करने की बजाय मैंने क्या किया, उसकी कॉस्ट ले ली, उसकी WDV ले ली, ठीक है जी. एक को डेबिट कर दिया, एक को क्रेडिट कर दिया. नेट इंपैक्ट क्या बचा सर, 2 लाख की डेप्रिसिएशन बची मेरे पास, ठीक है जी. यहां पर ये जो 2 लाख का गैप है दोनों के बीच में, दिस इज व्हाट, दिस इज माय डेप्रिसिएशन. सो व्हाट आई हैव डन इज आई हैव बेसिकली बुक द डेप्रिसिएशन ऑन द प्लांट एंड मशीनरी दैट आई हैव स्पेसिफिकली परचेस्ड फॉर अ कॉन्ट्रैक्ट एंड विच हैज नाउ बीन रिटर्न टू स्टोर. क्लियर है ये पॉइंट, ध्यान से समझो क्या किया मैंने. एक तरफ तो उसकी कॉस्ट ले ली, ठीक है जी, 10 लाख, और दूसरी तरफ मैंने क्या ले लिया, 8 लाख की मैंने WDV ले ली. इसका मतलब क्या है कि 2 लाख सर कहाँ गायब हो गया, उसकी कॉस्ट होती 10 लाख. अब मैं कह रहा हूँ कि 8 लाख है सर, 2 लाख क्या है मेरे पास, 2 लाख इज माई डेप्रिसिएशन ऑन दैट मशीनरी. क्लियर. तो बेसिकली मैंने अगर कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में यहां पर कॉस्ट ली, यहां पर WDV ली, तो मैंने क्या किया, मैंने उस प्लांट एंड मशीनरी की डेप्रिसिएशन बुक की है सर. क्लियर है. तो
तो ये चीज़ समझनी ज़रूरी है कि इन दोनों जर्नल एंट्रीज़ का इम्पैक्ट क्या है। इन दोनों जर्नल एंट्रीज़ को अगर आप नेट करोगे तो नेट इम्पैक्ट इनका आएगा द डेप्रिसिएशन ऑन द प्लांट एंड मशीनरी फॉर दैट स्पेसिफिक पीरियड। क्लियर है? चलो जी, अब क्या हुआ, अब ये जो मैंने प्लांट एंड मशीनरी ली थी, मैंने इसको स्टोर में भेजने की बजाय मैंने कहा मेरे को सर इसकी ज़रूरत नहीं है, मेरे पास कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट और आएगा नहीं, राइट, अगर आएगा तब की तब देखेंगे, मैं अभी इस मशीनरी को सेल कर रहा हूँ। ठीक है जी, तो आपने क्या किया, सेल कर दिया इस मशीनरी को। सेल प्रोसीड्स ऑफ प्लांट एंड मशीनरी, आपने प्लांट एंड मशीनरी को क्या कर दिया, सेल कर दिया। जब सेल किया आपने तो क्या ये आपकी इनकम है? सर बिल्कुल इनकम है। तो कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट क्या होगा आपका? क्रेडिट होगा टू कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। तो यहां पर क्या आएगा मेरे पास? सेल प्रोसीड्स अकाउंट डेबिट। अब ये जो आपने सेल किया इस पे हो सकता है प्रॉफिट हो जाए आपको, हो सकता है लॉस हो जाए आपको। प्रॉफिट ऑन सेल, सर प्रॉफिट ऑन सेल अगर होगा तो जैसे हमने प्रॉफिट ऑन सेल ऑफ रॉ मटेरियल किया था कि सर ये ना तो मेरा एक्सपेंस है ना मेरा इनकम है, कुछ ना कुछ आ रहा है कॉन्ट्रैक्ट में, अगर आ रहा है तो मैं क्या करूंगा उसको कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट को डेबिट करूंगा। पी एंड एल बना के देख लो कि सर प्रॉफिट आप पी एंड एल में कैसे लेते हो, पी एंड एल को कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट से रिप्लेस कर दो, वेरी सिंपल, टू प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। ठीक है जी, और अगर मेरे पास लॉस ऑन सेल आ गया, लॉस ऑन सेल या किसी और कारण से भी लॉस हो गया, डिस्ट्रक्शन हो गया, मशीन खराब होगी या मशीन चोरी हो गई, तो सर वो लॉस कैसे हम बुक करेंगे? उस केस में हम लेंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट डेबिट टू कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। क्लियर है जी? प्रॉफिट क्लियर है, लॉस क्लियर है। चलो अब हो गया, अब ये तो था कि जब हमने मशीनरी स्पेसिफिकली उस कॉन्ट्रैक्ट के लिए परचेज की, अब कुछ ऐसी मशीनरी भी यूज होगी जो हमारी कॉमन है। ठीक है जी, अब यहां पर हमने डेप्रिसिएशन कैसे बुक की थी कि सर पहले कॉस्ट ले ली फिर WDV ले ली, उसका नेट इंपैक्ट क्या है, जो डिफरेंस है दैट इज माई डेप्रिसिएशन। ठीक है जी, अब जो प्लांट एंड मशीनरी जो हमारी कॉमन है जो हम इस कॉन्ट्रैक्ट पे यूज कर रहे हैं, सर उसकी भी तो डेप्रिसिएशन बुक करेंगे, वो भी तो खर्चा है उस कॉन्ट्रैक्ट का, राइट? तो मैं क्या लूंगा, डेप्रिसिएशन ऑफ प्लांट एंड मशीनरी नॉट स्पेसिफिकली परचेस्ड, नॉट स्पेसिफिकली परचेस्ड फॉर अ कॉन्ट्रैक्ट, ऐसी प्लांट एंड मशीनरी जो हमने उस कॉन्ट्रैक्ट के लिए नहीं स्पेसिफिकली परचेज की, राइट? वो हमारी कॉमन है, हम एक कॉन्ट्रैक्ट पे यूज किया, फिर दूसरे पे यूज किया, फिर तीसरे पे यूज किया, लेकिन सर उसकी डेप्रिसिएशन जितनी देर वो उस कॉन्ट्रैक्ट पे यूज हुई प्लांट एंड मशीनरी, उतने पीरियड की हम क्या करेंगे, उतने पीरियड की डेप्रिसिएशन तो लेंगे हम सर, क्योंकि डेप्रिसिएशन क्या है, वियर एंड टीयर है, वियर एंड टीयर किस पे हुई, उस कॉन्ट्रैक्ट पे हुई। क्लियर है? तो हम लोग क्या करेंगे, दिस डेप्रिसिएशन विल बी चार्ज्ड, ये जो डेप्रिसिएशन है इट विल बी चार्ज्ड फॉर द पीरियड ऑफ यूजेज ऑन दैट कॉन्ट्रैक्ट। मतलब क्या, अगर 6 महीने इस कॉन्ट्रैक्ट पे वो मशीनरी यूज हुई तो हम सिर्फ 6 महीने की डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे उस कॉन्ट्रैक्ट को, ना कि पूरे साल की। ठीक है जी, हम क्या करेंगे, हम सिर्फ जितने पीरियड के लिए मशीनरी यूज हुई हम उतने पीरियड के लिए उस कॉन्ट्रैक्ट को डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे, ना कि हम पूरे पीरियड की डेप्रिसिएशन एक कॉन्ट्रैक्ट को चार्ज कर देंगे।
क्लियर है। अब डेप्रिसिएशन क्या है, आपका एक्सपेंस है, तो आप क्या करोगे, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट को डेबिट करोगे, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट डेबिट टू डेप्रिसिएशन अकाउंट, ठीक है जी। नेक्स्ट नेक्स्ट आ गई, हमारे पास आया हायर चार्जेस ऑफ प्लांट एंड मशीनरी टेकन ऑन रेंट। हमने प्लांट एंड मशीनरी क्या किया, हमने बाय नहीं की, हमें 3, 4, 5, 6, 10 दिन के लिए चाहिए थी, हमने किसी से रेंट पे ले ली वो मशीनरी, हमने कहा 10 दिन का हम तेरे को रेंट दे देंगे, मुझे रेंट पे मशीनरी दे दे, ठीक है जी। अब उस कॉन्ट्रैक्ट के लिए जो मशीनरी ली उसका रेंट पे कर रहे हैं वो क्या है, उस कॉन्ट्रैक्ट के लिए एक्सपेंस है। तो अब क्या करोगे, अब कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट डेबिट टू हायर चार्जेस, क्लियर है जी। नेक्स्ट अदर एक्सपेंसेस ऑफ प्लांट एंड मशीनरी, सर अदर एक्सपेंसेस ऑफ प्लांट एंड मशीनरी से क्या मतलब है, सर इस प्लांट एंड मशीनरी को चलाने के लिए हो सकता है फ्यूल चाहिए हो, हो सकता है इलेक्ट्रिसिटी चाहिए हो, राइट तो ये सब क्या है, एक्सपेंसेस ही हैं। सर ये एक्सपेंसेस किसके लिए हो रहे हैं, एक उस कॉन्ट्रैक्ट के लिए हो रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, इन एक्सपेंसेस को भी उस कॉन्ट्रैक्ट को चार्ज करेंगे। तो मैंने क्या लिख दिया, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट डेबिट टू अदर एक्सपेंसेस अकाउंट, क्लियर है राइट। सो दिस वॉज ऑल अबाउट द प्लांट एंड मशीनरी। इसके साथ हमारा जो दूसरा कॉम्पोनेंट था प्लांट एंड दूसरा कॉम्पोनेंट था कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट का, प्लांट एंड मशीनरी, दैट इज कवर्ड। समझ में आया? तो सबसे पहली चीज आपको समझ में क्या आनी चाहिए, प्लांट एंड मशीनरी दो तरह की हो सकती है, कि हमने स्पेसिफिकली एक कॉन्ट्रैक्ट के लिए बाय की, और दूसरा है कि हमारे सब कॉन्ट्रैक्ट्स की कॉमन है, ठीक है। और इसका ये चीज़ का इम्पैक्ट समझना ज़रूरी है कि हमने किस तरह से उसमें डेप्रिसिएशन चार्ज की है, एक तरह से वो एक हिडन एलिमेंट है जो आपको पता होना चाहिए, राइट। बीइंग अ चार्टर्ड अकाउंटेंट आपको इस चीज़ के इम्पैक्ट समझ में आना चाहिए कि सर ये डेप्रिसिएशन कैसे हुई। कल को अगर आपके सामने कोई बोल दे सर ये तो आपने एक तरह से डेप्रिसिएशन चार्ज की है ना, तो आप उसको कैसे एक्सप्लेन करोगे, राइट। अगर आपसे कोई पूछ ले सर आपने WDV क्यों ली, आपने कॉस्ट ली थी, आपने WDV क्यों ली, तो आप उसको समझा सकते हो कि सर मैंने WDV इसलिए ली क्योंकि मुझे उसकी डेप्रिसिएशन चार्ज करनी थी, मैंने एक तरफ से कॉस्ट ले ली, एक तरफ से WDV ले ली, तो नेट इम्पैक्ट के मेरे पास उस अकाउंट में क्या आया, डेप्रिसिएशन, क्लियर है। तो ये चीज़ समझ में आनी बहुत ज़रूरी है, एग्जाम में आए ना आए लेकिन कॉन्सेप्चुअली आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। हम सिर्फ एग्जाम के लिए नहीं पढ़ रहे कि सर जितना एग्जाम में आएगा, हमें सिर्फ उतना ही पता होना चाहिए, राइट। अगर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट प्रैक्टिस की बात करोगे, दैट इज मच बियॉन्ड द एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, राइट। सिर्फ जितना एग्जाम्स में पढ़ोगे दैट इज जस्ट 40-50% ऑफ वट यू आर गोइंग टू एक्चुअली प्रैक्टिस, राइट। रेस्ट 40-50% इज वट आर द कॉन्सेप्ट दैट यू हैव अंडरस्टूड, वहाँ पे बुकिश नॉलेज आपकी काम नहीं आएगी, वहाँ पे एक्चुअल आपका कुछ पार्ट आएगा कि प्रैक्टिकली आप कैसे सीख रहे हो, आप इसके बाद ट्रेनिंग करोगे अपनी, ट्रेनिंग में आप कितना सीखते हो, दैट इज़ गोइंग टू बी वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। और सर आपके कॉन्सेप्ट्स कितने क्लियर हैं वो बहुत काम आएगा आपके लिए, क्लियर है। तो ये जो डेप्रिसिएशन कैसे बुक की है हमने, ये चीज़ मे बी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से उतनी ज़्यादा रेलिवेंट ना हो, लेकिन मैंने इसलिए समझाया आपको इम्पैक्ट कि आपको एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट आपको समझ में आना चाहिए कि सर इसका, इस एंट्री का हमारे पास इम्पैक्ट क्या है, राइट। सेल किया, प्रॉफिट और लॉस हुआ, वो भी देख लिया हमने, और जो प्लांट एंड मशीनरी स्पेसिफिकली नहीं थी उसकी डेप्रिसिएशन चार्ज करेंगे, कितनी देर की, फॉर द पीरियड फॉर विच दैट प्लांट एंड मशीनरी हैज़ बीन यूज्ड ऑन दैट स्पेसिफिक कॉन्ट्रैक्ट, राइट। अगर रेंट पे ली है तो हायर चार्जेस उससे रिलेटेड, और कोई एक्सपेंसेस हैं प्लांट एंड मशीनरी से तो वो भी हम बुक करेंगे उस कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट को, क्लियर है
right? So this was all about the second element of contract account, that is plant and machinery. Clear? Now, in the next lecture, what we are going to do is the third element, that is valuation of work in progress. Right? See, agar contract account ki baat karun, to main aapko ek go mein pura ke pura contract ek lecture mein samjha sakta tha. Right? मैंने उसको तीन पार्ट्स में इसलिए डिवाइड किया फॉर द बेटर अंडरस्टैंडिंग, कि आपके माइंड में कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि हर चीज़ का, कि कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट अगर बना तो बना कैसे, राइट? कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में सिंपल रूल्स बताकर, एंट्रीज डालकर मैं आपको बिल्कुल क्लियर एंड एक लेक्चर की बात ही, एक लेक्चर में आपको पूरा कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट कवर करवा सकता था आराम से, राइट? लेकिन वहाँ पर हो सकता है कि आपको कॉन्सेप्ट्स उतने क्लियर ना होते. मैंने इसलिए कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया, राइट? अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसका तीसरा पार्ट करेंगे, दैट इज वैल्यूएशन ऑफ वर्क इन प्रोग्रेस. नाउ दिस इज अगेन अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग. ठीक है जी? सो फ्रेंड्स, इफ यू हैव एनी क्वेरीज, यू कैन सेंड मी एन ईमेल एट ksjteaching@gmail.com, राइट? एंड वंस अगेन आई एम सेइंग दैट द नोट्स ऑफ लेबर कॉस्टिंग हैव बीन अपलोडेड ऑन द वेबसाइट, right? So you can access the notes from the website www.ksjteaching.org, right? All the notes will be provided as the labor costing notes have been provided. If you want to see the sample of the labor costing notes, right, you can send me an email. I'll send you the sample, that how the notes have been prepared, right? These are the handwritten notes, right? So if you want to see the sample, I've sent the sample to some of the email IDs, to some of your people who have been the members on my website, right? I've already sent the sample to them. If you have not got it, you can send me an email. I can send you how the notes have been prepared, right? So you can decide whether you want to pay or not, right? So that's all for this lecture, friends. Thank you so much.